अनाउंसमेंट हुई है, ट्रेन आ गई है, सारे लोग खड़े हो गए और यहाँ से अंदर हम जाएंगे। ज़बरदस्त इंग्लिश में भी अनाउंसमेंट हुई और चाइनीज़ में भी। ट्रेन की आवाज़ बहुत बुरी होती है, जब अंदर बैठे होते हैं ना इस तरह कानों में टी टी आवाज़ आती है। वो पार वाली तरफ ट्रेन आई है फ़िलहाल और इधर से हमारी भी आ गई है। देखिए ये हाई स्पीड ट्रेन नहीं है, स्लो वाली ही है, लेकिन इनकी स्लो भी हमारी से फास्ट है, लेकिन इसमें कोई रश लग रहा है काफ़ी। Sorry.